वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ फानू व्लॉगर। और वैसे मुझे ऐसे मुंह बनाना तो नहीं चाहिए ताकि सुबह सुबह मुझे पड़ गई डांट। थोड़ा सा ढीला मुंह रखना चाहिए। कल हमने आपको वीडियो एक बनाई थी, आपके लिए शर्त वगैरह लगाई थी, और हमने शर्त वगैरह लगा के तो फाइव की जो है स्लेटें खत्म कर दी। स्लेटें खत्म होने के बाद हम आए हैं सुबह सुबह शॉप पे, और सुबह सुबह पड़ी है डांट घर से। ये देखें, हमारी रोटी की साथ में है। तो अब हम अभी जा रहे हैं बालों के काम पे। बालों की वीडियो मिलती रहती है आपको, स्टोर वाली जो स्टोर में बनाते हैं वीडियो, वो मिलती रहती है। इसकी क्लच प्लेटें अभी डाउन हो चुकी हैं, तो काम से भी लेट हो गए हैं हम। तो अभी हम काम से लेट हो गए हैं, तो थोड़ी देर में क्लच प्लेटें डल जाएंगी। इसकी जो है किक वो वेल्ड हुई थी, तो वो वेल्ड अभी फटा है, उसने फट के तो फिर अभी इसकी क्लच प्लेटें ये मैकेनिक है वो कर रहा है। तो अभी फिर हमने जाना है नेपाल को। मैकेनिक से पूछा जाए कितना टाइम लगेगा, बता। भाई भैया कितना टाइम लग जाएगा? 2 मिनट यार, 2 मिनट लगेंगे यार, जल्दी करें यार, हमने काम पे जाना है। ये देखें सभी औजार वगैरह इकट्ठे हुए हैं, तो ये इधर दुकान का माहौल दिखा दी। तो ये हमारे भाई तैयब हैं, हमारे भाई हैं, इधर शॉप पे काम करते हैं, इसलिए हमारा अर्जेंट काम कर रहे हैं। नहीं तो ऐसे इनकी दुकान पे बहुत ज्यादा रश होता है, तो कहाँ इन्होंने हमारा काम करना है। वो देखें रश लगा हुआ है। तो बाइक का ये जो है क्लच प्लेटें लेने गया हुआ है बंदा, तो वो लेके आएगा तो हम फिर मिलवाएंगे, फिर जाएंगे काम पे। बहुत यार अफसोस हुआ है। आप मेरी बेल आइकन को दबा दें और लाइक शेयर कर दें, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि ऐसी आने वाली वीडियो हर तुम्हारे पास पहुंच सके। नहीं नहीं, कल अच्छा हुआ ना कि बाइक खींची है, तो आपने अभी लॉस हो गया ना। लॉस हुआ यार, मुझे बहुत ज्यादा लॉस हुआ है, पर लॉस का मुझे यार दुख नहीं है, क्योंकि मेरे सारे भाई जो हैं यूट्यूब वाले मेरे साथ सपोर्ट करते हैं, इसलिए मुझे दुख नहीं है।